हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूँ तरंग इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में। तो दोस्तों, आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि ये क्लैरियन कंपनी का टीवी का एक प्रॉब्लम, ठीक है। तो ये टीवी का प्रॉब्लम है कि हमिंग साउंड प्रॉब्लम। जब मैं सेटअप बॉक्स का साउंड म्यूट काट देता हूँ तो हमिंग वो आता है, लेकिन अब देख सकते हो मैं सेटअप बॉक्स का साउंड म्यूट करके रखा है। और अब देखिए, मैं जब टीवी का साउंड म्यूट कर देता हूँ तो हमिंग साउंड ये चला जाता है। तो अभी तक ये टीवी का बैक कवर मैं ओपन नहीं किया है। तो चलिए इसका बैक कवर ओपन करूँगा और इसका प्रॉब्लम क्या है और कैसे इसका प्रॉब्लम आसानी से सॉल्व किया जाता है। आप ये वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, न्यू टेक्नीशियन का बहुत नॉलेज मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये टीवी का बैक कवर मैं ओपन किया। ये 21 इंची का क्लैरियन कंपनी का एक CRT टीवी है। और दोस्तों, इसका अंदर ये जो कॉइल देखा जाता है ये नॉर्मल सा राउंड कॉइल ही है और अल्ट्रा स्लिम का स्क्वायर टाइप जैसे इस तरह देखा जाता है। और ये चाइना जो PCB है 88 का इसका IC है, ठीक है। तो चलिए फटाफट इसका वायरिंग में सब कुछ ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि PCB को उल्टा करके काम करना पड़ेगा। तो इसका सब कुछ वायर में ओपन करने का बाद जो आपको दिखाऊंगा, कुछ वोल्टेज फर्स्ट आपको दिखाऊंगा। और उसका पहले ये देखिए साउंड IC है, ठीक है। और इसका अंदर ये साउंड सेक्शन का ये जो पार्ट्स, कैपेसिटर, रेजिस्टेंस कुछ भी फटा फूटा नहीं दिखा जाता है। और ये जो अलग अलग चॉपर से जो सप्लाई आउटपुट होता है ये सब कुछ कैपेसिटर ही ओके देखा जाता है। तो इसका प्रॉब्लम क्या है, तो इसलिए कुछ वोल्टेज ज़रूर चेक करना पड़ेगा, ठीक है। और इसका डायोड देखिए, ये सब कुछ ओके देखा जाता है। तो क्या करना पड़ेगा, इसका वोल्टेज ही तो चेक करना पड़ेगा। तो चलिए फर्स्ट कुछ वोल्टेज चेक करके आपको दिखाऊंगा और मैं भी देख लेता हूँ, ठीक है। फर्स्ट ये साउंड IC का सप्लाई वोल्टेज चेक करूँगा, ठीक है। तो दोस्तों, PCB को मैं थोड़ा सा सेट किया और मीटर को 200 DC रेंज पर सिलेक्ट करने के बाद देखिए इसका EST सप्लाई 110 ये ओके है। और उसका बाद वर्टिकल सप्लाई 25 वोल्ट 26 वोल्ट ये ओके है। और दोस्तों, रेगुलेटर सप्लाई 10 वोल्ट ये ओके है। और उसका बाद ये साउंड IC सप्लाई 17 वोल्ट ये भी ओके है। तो दोस्तों चलिए, ये जो साउंड IC का 5 नंबर पिन पर सप्लाई जाता है ये पिन पर वोल्टेज ओके है। तो और क्या देखना पड़ेगा, साउंड आउटपुट जो स्पीकर पॉइंट पर वोल्टेज जाता है, साउंड आउटपुट देखिए 7 वोल्ट का आसपास ये ओके है। तो इसका वोल्टेज लगभग सभी ओके देखा जाता है। तो इसका प्रॉब्लम क्या है, तो चलिए और अच्छा करके आपको दिखाने के लिए मैं कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों, आप देख सकते हो मैं स्पीकर कनेक्शन किया और स्पीकर कनेक्शन करने के बाद देखिए ये वीडियो लाइन, ठीक है, ये ओपन करने के बाद यह हमिंग चला जाता है और इनपुट करने के बाद ये साउंड आ जाता है। तो आप अच्छा करके देख लीजिए, मैं दिखाने के लिए मैं कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों, इस टाइम आप देख सकते हो मैं ये म्यूट ट्रांजिस्टर को मैं ओपन किया। और म्यूट ट्रांजिस्टर ओपन करने का बाद ये जो ऑडियो IC है, ऑडियो IC का जो इनपुट सिग्नल इनपुट जो पिन है 1 नंबर पिन, ये 1 नंबर पिन को मैं ओपन किया, ठीक है। और ओपन करने के बाद आपको दिखाता हूँ, देखिए इस तरह टच करने के बाद इसका जो हमिंग साउंड जो ऑडियो ये बिल्कुल ओके और बहुत ज़ोर से ये सुनाई जा रहा है। तो एक्चुअली इतना जोर ऑडियो नहीं मिलता है। तो लगता है कि ये जो IC का बायसिंग कुछ भी पार्ट्स प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों चलिए, इस टाइम आपको वो जो ऑडियो पिन में ओपन करके रखा है, ये ओपन करने का बाद इसका हमिंग चला गया, ठीक है। तो ये ज्वाइन मैं काट देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, ज्वाइन करने के बाद इसका हमिंग साउंड फिर भी आ गया। तो दोस्तों,
इसका प्रॉब्लम क्या है। ये आईसी का जो बायसिंग पार्ट्स, जो आईसी का जो अलग अलग पिन होता है, सब कुछ चेक करना पड़ेगा। दोस्तों ये म्यूट ट्रांजिस्टर मिडिल पिन पर देखिए, ये ऑडियो इन पिन है, ठीक है, ये पॉइंट पर तो टच करने के बाद भी हमिंग वो देखा जाता है। तो दोस्तों चलिए म्यूट ट्रांजिस्टर का पास कुछ वोल्टेज दिखाता हूँ कि एक पिन पर वोल्टेज देखिए 4.6 वोल्ट का आसपास, ठीक है, और अदर्स जो 2 पिन वहाँ पर कुछ भी वोल्टेज नहीं है। तो ठीक है, ये म्यूट ट्रांजिस्टर को मैं लगाऊंगा और ये प्रॉब्लम आपको किस तरह सॉल्व किया है आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैं ओनली वीडियो लाइन इनपुट किया है और इनपुट करने के बाद इसका हमिंग चला गया और इसका पिक्चर भी बिल्कुल ओके आ गया। तो दोस्तों मैं ये प्रॉब्लम अभी सॉल्व किया है। तो किस तरह ये प्रॉब्लम सॉल्व किया है आपको दिखाता हूँ और ऑडियो लाइन देख के आपको दिखाता हूँ इसका साउंड। तो दोस्तों ऑडियो वीडियो इसका सब कुछ ओके आ गया। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये ऑडियो वीडियो लाइन से इसका जो सब कुछ ओके आ गया और इसका हमिंग साउंड चला गया। तो एक्चुअली इसका प्रॉब्लम क्या था। तो दोस्तों मैं कुछ टाइम में जो आपको पहले बात है कि आईसी का बायसिंग पार्ट्स कुछ भी पार्ट्स प्रॉब्लम था हो सकता है, तो इसलिए आपको जो दिखाता हूँ। देखिए ये जो ऑडियो आईसी है, ऑडियो आईसी का ये सिग्नल इन पिन है, ठीक है, और ये आईसी का जो 4 नंबर पिन है, ये आईसी का 4 नंबर पिन आपको फॉलो करना पड़ेगा। ये 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर और ये 4 नंबर पिन है, ठीक है। ये 4 नंबर पिन से एक रेजिस्टेंस ग्राउंड का साथ कनेक्शन है। ये रेजिस्टेंस का जो वैल्यू 220 किलो ओम्स का ये रेजिस्टेंस है। तो ये रेजिस्टेंस ओपन हो गया था और वो पोजीशन पर मैं एक 330 ओम्स का रेजिस्टेंस के किलो ओम्स का रेजिस्टेंस में लगाया, आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये और जो ये पुराना वाला रेजिस्टेंस ये था, तो ये चेंज करने के बाद इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो दोस्तों चलिए मैं पूरा फिटिंग्स का आपको एक बार दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैं पूरा फिटिंग्स किया और वीडियो प्ले करके आपको एक बार साउंड दिखाता हूँ कि इसका हमिंग कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों बैकग्राउंड में फैन चल रहा है, फैन का साउंड आ रहा है, इसलिए मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ। और दोस्तों ये वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए।